जी बिस्मिल्लाह, ये एसर का लैपटॉप है। एसर एस्पायर 7736ZG। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन किया है हमने, ठीक है। तो ये सिर्फ ये वाली लाइट ऑन हो रही है इसकी, ऑरेंज बैटरी की। ये इसका पावर वाला बटन हम पुश कर रहे हैं तो ये टर्निंग ऑन नहीं हो रहा, बिल्कुल डेड कंडीशन है, ठीक है। सिर्फ चार्जिंग की लाइट ऑरेंज ब्लिंक कर रही है और ये टर्निंग ऑन नहीं हो रहा किसी किस्म का, ठीक है। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है, और किस एरिया में आती है प्रॉब्लम, उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा हमें। तो चलें इसको कंप्लीट ओपन कर लेते हैं और फिर इसको चेक कर लेते हैं कि ये कौन से एरिया में इसका प्रॉब्लम है। चलें स्टार्ट करते हैं।